कौन है गंदा बच्चा? कौन है? इधर देखना बाबूड़ी, कौन है मम्मी का बेटा? कौन है? बहुत मस्ती करता है ना तू? कहाँ गया था अभी तू? हाँ बिट्टू, इधर देखना मम्मी की, इधर देखना। पूरे दिन घर में मस्ती करता है। क्यों करता है पूरे दिन मस्ती? क्यों करता है बेटा मस्ती? ऐसे मम्मी को डराने से काम नहीं चलेगा बिट्टू। तू गंदा बच्चा हो गया ना आजकल, मम्मी का कहना नहीं मानता है ना, बिल्कुल भी नहीं मानता है ना। हाँ, इधर देखना, मेरे इधर देख। ए बाबू, मम्मी को डराने से काम नहीं चलेगा। गंदा बच्चा है ना तू, है ना गंदा बच्चा? बहुत मस्ती करता है ना मम्मी के साथ। गंदा बच्चा है बिट्टू? तुम नहीं है? अच्छा नहीं है, नहीं है गंदा बच्चा।